हाय दोस्तों, कैसे हो आप सब। पिछले वीडियो में हमने सीखा था एस, टी, वी और डब्ल्यू के साउंड्स। आज हम पढ़ेंगे लास्ट कॉन्सोनेंट लेटर्स एक्स, वाई और जेड। चलिए शुरू करते हैं। ये है लेटर एक्स। एक्स का साउंड होता है क्स, जैसे एक्स से जेरोक्स, एक्स से एक्सरे। अब देखते हैं लेटर वाई। वाई का साउंड होता है य, जैसे यह से याक, यह से येलो। और ये है हमारा लास्ट लेटर जेड। जेड का साउंड होता है ज, जैसे ज से जेब्रा, ज से जिप। चलिए अब सभी साउंड्स एक साथ बोलते हैं। क्स, य, ज। आप भी इन लेटर्स को बोलकर प्रैक्टिस कीजिए। आज हमने सीखा एक्स, वाई और जेड के साउंड्स। मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए कीप अपस्किलिंग, कीप ग्रोइंग। बाय।